बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जॉब एंड करियर में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। अपनी आज की वीडियो में मैं आपको कतर में आने वाली कुछ जो मशहूर कंपनी है उसके हवाले से आगाह करूँगी, जिसके लिए फ़ौरी वीज़ा और फ़ौरी रवानगी है। टोटल असामियों की तादाद 139 है। पाइप फिटर चाहिए जिसको 1000 से 1300 कतरी रियाल जो है वो तनख्वाह दी जाएगी, साथ में खाना भी दिया जाएगा। पाइप फैब्रिकेटर रिक्वायर्ड है जिसको 1200 से 1500 कतरी रियाल तनख्वाह दी जाएगी, साथ में खाना दिया जाएगा। इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रीशियन चाहिए जिसको 1000 से 1200 कतरी रियाल तनख्वाह दी जाएगी और साथ में खाना। प्लम्बर चाहिए होगा जिसको 1000 से 1200 कतरी रियाल तनख्वाह दी जाएगी और साथ में खाना। डक्ट फिटर होगा जिसको 1000 से 1200 कतरी रियाल जो है वो तनख्वाह दी जाएगी और साथ में खाना। पाइप वेल्डर चाहिए होगा जिसको 1500 से 1800 कतरी रियाल दिए जाएंगे और साथ में खाना भी दिया जाएगा। ड्यूटी आपने 8 घंटे करना होगी। मुआहिदे की मुद्दत 2 साल है। रिहाइश मेडिकल ट्रांसपोर्ट कंपनी की जिम्मेदारी है, जबकि दीगर मराहत मुकामी लेबर लॉ के मुताबिक आपको दी जाएंगी। टेस्ट इंटरव्यू की तारीख है 5 अक्टूबर 2024। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो अपने मुकम्मल कागजात के हमरा इस पते पर तशरीफ़ लाएँ। शहजाद अस्करी टेक्निकल इंस्टीट्यूट, कोठी नंबर 5-10 B1 टाउनशिप, लाहौर, आइडियल सेंटर के सामने, पहली गली दाईं तरफ। ये तो थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको कतर में आने वाली असामी के हवाले से आगाह किया। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।